या या रहीम बेहक के बल्लर तो आज मैं रेसिपी लेके आई हूँ वो है अंडों का हलवा बहुत ही मज़ेदार और सर्दी का सीज़न है तो आजकल तो ये जी करता है कि ये हलवा खाएं इस तरह की कोई चीज़ खाएं अब बनाएंगे ये हलवा अंडे का तो ये मैंने बोल लिया है और इसमें डालते हैं अंडे बिसमरमह ये मैंने छः अंडे ले लिए हैं आप कम डालना हो तो कम भी डाल सकते हैं लेकिन मैं छः ले रही हूँ तो अब करते हैं इसको फेंट लेते हैं ले रही हूँ वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें और तो चैनल को मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें और साथ ही बेल के बटन को प्रेस कर दें कि मेरी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे तो शेयर ज़रूर कीजिएगा क्योंकि किसी और के पास भी जाए तो ये बना के तो खा सकें तो ये मैंने एक प्याली बड़ी सी है तो ये मैं चीनी की ले लूँगी चीनी मैंने पीस की ले ली है तो यह चार से पाँच अदर छोटी सब्ज लाची थी तो मैंने अच्छे से उसे उसको कूट लिया है तो ये भी शामिल कर देंगे तो ये मैंने दूध लिया है एक कप छोटे वाला तो यह डालूँगी इससे यह कि अंडे की जो स्मेल होती है वो कभी नहीं आएगी दूध से चीनी का पाउडर डालेंगे तो जल्दी मेल्ट हो जाएगा और चीनी भी डाल सकते हैं ये लेकर मिक्स करते करते मेल्ट करते करते ज़रा कुछ देर लगेगी तो ये देखें ये मेल्ट हो गए अंडे और दूध चीनी ये मैं थोड़ा सा एक टेबल स्पून जितना घी ले लूँगी और ये है ड्राई फ्रूट ये मैंने बादाम हाफ़ हाफ काट लिए ये देखें इस तरह के और ये है नारियल तो इसको हम रोस्ट कर लेंगे ये है मेरे पास किशमिश तो किशमिश मैं बाद में डालूंगी। ये जलना जल्दी शुरू हो जाती है तो इसलिए मैं बाद में डालूंगी। ड्राई फ्रूट ऐसे भी डाल सकते हैं लेकिन ऐसे रोस्ट करके डालेंगे तो जो हलवे में मुंह में आएंगे तो ये क्रंच इसकी बहुत मज़े की लगती है।, है तो ये खुशबू आने लग गई है तो बादाम रोस्ट हो गया है तो अब डालते हैं ये किशमिश आप देख सकते हैं ये किशमिश जो है ये अच्छे से फूल चुकी है ये देखें तो अब इसको उतार लेंगे अब फिर कढ़ाई तो चढ़ा दिया मैंने तो अब डालूगी ये हाफ मैंने घी ले लिया है हाफ़ घी लिया है और हाफ ऑयल लिया है तो कुकिंग ऑयल तो ये डाल देंगे तो अब इसी बॉल से मैंने ऑयल नापा है और इसी बॉल से मैंने चीनी नापी है और इसी बॉल से मैंने सूजी नाप ली है बिल्कुल स्लो आंच से भूनेंगे हम बिल्कुल स्लो आज से से इसको भूनना है सूजी को वरना आज तेज़ होएगी तो बाहर से जल जाएगी अंदर से और कच्ची रहेगी मज़ेदार भी नहीं उतना मज़ेदार भी नहीं बनेगा जितना के स्लो आज से बनेगा दस से पंद्रह मिनट लगेंगे भूनते हुए तो ये मैं येलो कलर ले लूँगी ये थोड़ा सा अंडों में डाल दोगे डाल दूँगी मिक्स कर लेंगे अच्छे से मिक्स कर लेना है ये ज़बरदस्त कलर आ गया तो ये मैंने अंडे का जो गोल रखा था ना चीनी अंडे दूध फेंट के रखे हुए थे तो ये मैंने आस्ता आस्ता ये डाल दिए कैमरा बंद हो गया था मुझे पता नहीं चला ये थोड़ा सा पतला नज़र आ रहा तो इसको दूध डाला है जो चीनी ने पानी छोड़ा है अपना तो इसमें पकते पकते फिर अपनी शक्ल में आ जाएगा ये छोड़ता जा रहा है हलवा माशाल्लाह से ज़बरदस्त ये दानेदार हलवा बन के बन रहे हैं ये देखें घी हलवा घी छोड़ दिया है हलवे ने यह देखें यह घी जमा होने लग गया है ड्राई फ्रूट जो हमने रोस्ट करके रखा हुआ था तो ये डाल देंगे माशाल्लाह से बहुत खुशबू आ रही है बहुत मज़े का ये दानेदार हलवा बन के तैयार हो गया तो सर्दियों का सीज़न है तो ऐसे ही तो सर्दियों में दिल करता है कि ऐसी चीज़ें खाएं तो ये बना के ज़रूर खाएं और पंद्रह दिन ये रख के रख सकते हैं स्टोर कर सकते हैं तो जब जी चाहे निकाल के तो खा सकते हैं अब मैं उतार लेती हूँ गैस को बंद कर दिया है मैंने अब खाती हूँ मेरी शॉट माशाल्लाह से ज़बरदस्त ये हलवा दानेदार हलवा बन के तैयार हो गया है आप जरूर बना के ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपका हलवा भी कैसा बनाएँ अब तो ये देखें माशाल्लाह से ज़बरदस्त ये अंडे का हलवा बन के तैयार हो गया तो आप भी ऐसे ही बनाएँ और सर्दियों के मौसम में ऐसी चीज़ें तो दिल करता है कि ये खाएँ हम तो आप भी ऐसे ही बनाएं बना के मुझे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताएँ कि आपका हलवा कैसा बनाएं वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें साथ ही बेल के बटन को प्रेस कर दें कि मेरी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे तो अपना अपनी फैमिली का बहुत सारा ख्याल रखिएगा मुझे अपनी दुआ में याद रखिएगा मिलते हैं फिर अल्लाह हाफिज़